हेलो गाइस, आपका हमारे चैनल यूनिक पीसी डॉक्टर पर स्वागत है। आज हमारे पास एक लेनोवो का i3 8th जनरेशन का लैपटॉप है। जिसकी स्पीड बहुत स्लो है और इसके अंदर अभी 4 GB रैम है और 500 GB की HDD हार्ड डिस्क लगी हुई है। इसकी स्पीड स्लो होने का कारण इसमें रैम बहुत कम है और दूसरा इसकी जो हार्ड डिस्क है वो HDD लगी हुई है। तो आइए इस लैपटॉप की स्पीड को कैसे इंक्रीज करें या कैसे बूस्ट करें। इस लैपटॉप की स्पीड को इंक्रीज करने के लिए इसे अपग्रेड करना होगा और अपग्रेड करने के लिए हमें दो चीज़ों की ज़रूरत होगी। नंबर एक, ये हमारे पास एक SSD है NVMe की 512 GB की 512 GB की NVMe SSD है। इसके अंदर हम विंडो को इंस्टॉल करेंगे। नंबर दो, इसका दूसरा जो रैम का स्लॉट है वो अभी ब्लैंक है। उसके अंदर हम 8 GB का रैम DDR4 रैम है, ये सैमसंग का 8 GB का DDR4 ये इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे। नंबर 3, जो 500 GB की HDD लगी हुई है उसकी जगह हम इसमें 1 TB की HDD इंस्टॉल करेंगे, जिसमें हमारा स्टोरेज भी बढ़ जाएगा। आइए इस लैपटॉप की प्रेजेंट में जो बूटिंग स्पीड है वो मैं आपको दिखाता हूँ इसको ऑन करके। इसकी बूटिंग स्पीड बहुत स्लो है। आइए इसको शट डाउन करके इसको अपग्रेड करते हैं। आइए इसको ओपन करते हैं। ये इस लैपटॉप का नीचे ढक्कन लगा हुआ है। इस ढक्कन को हम इसमें ये जो स्क्रू लगे हुए हैं इस ढक्कन को हटाएंगे तो ये पेज है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। इन पेज को खोल लेंगे अच्छे से। पेज को खोल लिया हमने। अब यहाँ से ये ढक्कन है, ये नाखून की सहायता से या कोई कार्ड होगा आपके पास में उससे यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं। ध्यान रहे कि सारे पेज हमने खोल लिए हो। ये PCI का स्लॉट है। इसके अंदर हम ये NVMe का SSD कार्ड है वो लगाएंगे। ये PCI का स्लॉट है। इसके अंदर हम अच्छे से NVMe का ये
एसएसडी कार्ड को इंस्टॉल कर देंगे। यहाँ पे एक कट है और इसमें भी एक कट है सिंगल, इसको अच्छे से लगाएंगे और यहाँ एक पेच लगा देंगे। ये जो रैम है 8 GB का, ये यहाँ पे हम इंस्टॉल कर देंगे इसको। यहाँ पे भी इसमें कट है और यहाँ पे भी इसमें कट है। इस कट को अच्छे से मिला के और रैम को अंदर से पुश करके फिर इसको नीचे से प्रेस करेंगे। ये लॉक है, दोनों साइड में लॉक लग जाएंगे। यहाँ पे हार्ड डिस्क लगी हुई है, इस हार्ड डिस्क को निकाल लेंगे। यहाँ पे 1 TB का हार्ड डिस्क लगाएंगे। यहाँ से इसको पुश करेंगे। ये हार्ड डिस्क का कवर है। यहाँ पे आपके में पेच लगे हुए हो तो यहाँ से पेच खोल लें पहले। इसमें पेच नहीं है तो इसको ऐसे निकाल लेंगे। और ये जो हमने 1 TB का स्टोरेज लिया है, ये इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे। ये यहाँ पे ये स्लॉट है हार्ड डिस्क लगाने के लिए, और इसमें भी यहाँ पे कट है और यहाँ पे इसमें भी कट है। इस कट को अच्छे से मिला के यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे इसको अच्छे से। बैटरी को थोड़ा सा साइड में कर लेंगे। इसका जो केस है, इसका ढक्कन हार्ड डिस्क का, ये अच्छे से लगा देंगे। इसके यहाँ से पेच जो है अच्छे से कस देंगे ताकि ये हिले ना। इसको वापस से बंद कर देंगे। ये हमने यहाँ पे रैम लगा ली है 8 GB की, 4 GB इसके अंदर ऑन बोर्ड है रैम, और ये 8 GB की हमने दूसरे स्लॉट में लगा ली है। ये 512 GB का NVMe का SSD कार्ड है, वो भी इंस्टॉल कर दिया है, और 1 TB का जो HDD का स्टोरेज है वो भी हमने इसके अंदर इंस्टॉल किया है। अब हम इसके अंदर विंडो 11 या विंडो 10 जो 7 जो मर्जी आप इसके अंदर डालना चाहते हैं, वो हम इसके अंदर NVMe का जो SSD कार्ड डला हुआ है तो इसके अंदर हम विंडो डालेंगे। इसको बंद कर देते हैं, इसको ढक्कन। वापस से इसके पेच कस देंगे, अच्छे से लगा देंगे पेच को। अब हमने इस लैपटॉप के सारे पेज कस दिए हैं अच्छे से, और इसके अंदर अभी हमें विंडो डालना पड़ेगा। तो विंडो 10, 11, 7 जो मर्जी आप इसके अंदर डाल सकते हैं। तो अगर आपको पता नहीं है कि विंडो कैसे इंस्टॉल करें, तो ऑलरेडी हमने अपने चैनल पे वो वीडियो भी डाली हुई है कि विंडो 10, 11 कैसे इंस्टॉल करें। तो आप उसको वीडियो को पहले देख लीजिए, उसके बाद में आप इसके अंदर विंडो को इंस्टॉल कर लीजिए। अब हमने इस लैपटॉप को अपग्रेड कर लिया है और विंडो को भी इसके अंदर इंस्टॉल कर लिया है। अब देखते हैं कि लैपटॉप का स्पीड इंक्रीज हुआ है या पहले जैसा ही है अभी। आइए इस लैपटॉप को ऑन करते हैं और इसका स्पीड देखते हैं अभी बढ़ा है या नहीं। अभी इसका बूटिंग स्पीड बहुत फास्ट हो गया है। इसको शट डाउन करते हैं।
देखिए कितनी जल्दी से शट डाउन हो गया है। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें।